फिल्म के अंदर आप दो तरह का म्यूजिक सुनते हो, एक वो जो कैरेक्टर गा रहा है और दूसरा वो जो कैरेक्टर के बैकग्राउंड में चल रहा है। और इन दोनों ही टाइप के दो नाम है, डाइजेटिक एंड नॉन डाइजेटिक। क्योंकि आज है डेट 12 जहां हम फिल्म मेकिंग से रिलेटेड नई नई चीजें सीख ही रहे हैं। डाइजेटिक की सिंपल डेफिनेशन ये है कि वो साउंड जो कैरेक्टर और ऑडियंस दोनों सुनती है उसे डाइजेटिक कहा जाता है, और नॉन डाइजेटिक वो जो सिर्फ ऑडियंस सुनती है, कैरेक्टर नहीं सुन पाता है। और मोस्ट ऑफ द टाइम ये बैकग्राउंड स्कोर होता है जो ऑडियंस के लिए बनाया जाता है। अगर डाइजेटिक एग्जांपल दूं तो वो कुछ ऐसे हो सकते हैं कि लिपसिंग म्यूजिक, कार, गन फायर, ये सब उसमें इंक्लूड होते हैं क्योंकि कैरेक्टर भी इन्हें सुन सकता है। एंड नॉन डाइजेटिक का एग्जांपल आप मुझे देखो, क्योंकि ये वीडियो मेरा है, इसमें मेन कैरेक्टर मैं हूं। और अगर आप ये वाला साउंड सुन रहे हैं जिसे मैंने एडिटिंग में ऐड किया है, तो ये साउंड आप सुन सकते हैं, इसीलिए नॉन डाइजेटिक साउंड है, क्योंकि मैं नहीं सुन पा रहा हूं।